प्रेम से बोलिए सियावर रामचंद्र की जय। पवन पुत्र हनुमान की जय। गोस्वामी तुलसीदास जी की जय। सनातन धर्म की जय। धर्म दर्पण के सभी श्रोताओं को प्रणाम। और धर्म दर्पण ने मूल पाठ रामचरितमानस की शुरुआत की है। किष्किंधा कांड हमारा चल रहा है। बाकी आप सभी इसके प्लेलिस्ट में जाकर सुन सकते हैं। मूल पाठ को पढ़ने और सुनने का फल तुलसीदास जी ने इस कलयुग में वही बताया है जो पढ़ने का फल प्राप्त है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का मूल पाठ। लक्ष्मण तुरत बोलाए पुरजन विप्र समाज। राजो दीना सुग्रीव कह अंगद कह जुबराज। लक्ष्मण जी ने तुरंत ही सब नगरवासियों और ब्राह्मणों समाज को बुला लिया और उनके सामने सुग्रीव को राज्य और अंगद को युवराज पद दिया। उमा राम समहित जग माही। गुरु पितु मातु बंधु प्रभु नाही। सुर नर मुनि सबके यह रीति। स्वार्थ लागे करहि सब प्रीति। हे पार्वती, जगत में श्री राम जी के समान हित करने वाला गुरु पिता माता बंधु और स्वामी कोई भी नहीं है। देवता मनुष्य और मुनि सबकी यह रीति है कि स्वार्थ के लिए वह सब प्रीति करते हैं। पाली त्रास व्याकुल दिन राति। तन बहु ब्रन चिंता जर छाती। सोई सुग्रीव की न कपिराऊं। अति कृपाल रघुवीर सुभाऊं। जो सुग्रीव दिन रात बाली के भय से व्याकुल रहता था, जिसके शरीर में बहुत से घाव हो गए थे और जिसकी छाती चिंता के मारे जला करती थी, उसी सुग्रीव को उन्होंने वनों का राजा बना दिया। श्री रामचंद्र जी का स्वभाव अत्यंत ही कृपालु है। जानत हूँ अस प्रभु परिहरहि काहे। न विपत्ति जाल नर परहि। पुनि सुरगी वही लीना बोलाई। बहु प्रकार नृपनीति सिखाई। जो लोग जानते हुए भी ऐसे प्रभु को त्याग देते हैं, वे क्यों न विपत्ति के जाल में फंसे। फिर श्री राम जी ने सुग्रीव को बुला लिया और बहुत प्रकार से उन्हें राजनीति की शिक्षा दी। कह प्रभु सुन सुरगीव हरिसा। पुर न जाऊं 10 चारि बरिसा। गत ग्रीष्म बरसा ऋतु आई। रहूं निकट शैल पर छाई। फिर प्रभु ने कहा, हे वानरपति सुग्रीव सुनो, मैं 14 वर्ष तक गांव बस्ती में नहीं जाऊंगा। ग्रीष्म ऋतु बीत कर वर्षा ऋतु आ गई, अतः मैं यहाँ पास के ही पर्वत पर टिका रहूंगा। अंगद सहित करहूँ तुम राजो। संतत हृदय धरे मम काजो। जब सुग्रीव भवन फिर आए, राम प्रबर्सन गिरि पर छाए। तुम अंगद सही राज्य करो, मेरे काम का हृदय में सदा ध्यान रखना। तदंतर जब सुग्रीव जी घर लौट आए, तब श्री राम जी प्रवसन पर्वत पर जा टिके। प्रथमे देवना गिरी गुहा राख्यं रुचिर बनाई। राम कृपा निधि कछु दिन बास करिहेंगे आई। देवताओं ने पहले से ही उस पर्वत का गुफा को अंदर बना सजा रखा था। उन्होंने सोच रखा था कि कृपा के खान श्री राम जी कुछ दिन यहाँ आकर निवास करेंगे। सुंदर बन कुसुमित अति शोभा। गुजत मधुप निकर मदलोभा। कंदमूल फल पत्र सुहाए। भय बहुत जब ते प्रभु आए। सुंदर वन फूला हुआ अत्यंत सुशोभित है। मधु के लोभ से भंवरों के समूह गुंजार कर रहे हैं। जब से प्रभु आए तब से वन में सुंदर कंदमूल फल और पत्तों की बहुयातात हो गई। देख मनोहर शैल अनुपा। रहे तह अनुज सहित सुरभूपा। मधुकर खग मृग तनु हरिदेवा। करहि सिद्ध मुनि प्रभु की सेवा। मनोहर रूप और अनुपम पर्वत को देखकर देवताओं के सम्राट श्री राम जी छोटे भाई सहित वहां रह गए। देवता सिद्ध और मुनि भौरों पक्षियों और पशुओं के शरीर धारण करके प्रभु की सेवा करने लगे। मंगल रूप भयहूँ बन तब ते। कीन निवास रमापति जब ते। फटिक शिला अति शुभ्र सुहाई। सुख आसीन तहाँ दोऊ भाई। जब से रमापति श्री राम जी वहाँ निवास किया, तब से वन मंगल स्वरूप हो गया। सुंदर स्फटिक मणि की अत्यंत उज्ज्वल शिला है, उस पर दोनों भाई सुखपूर्वक विराजमान हैं। कहत अनुज सन कथा अनेका। भगति विरति नृपनीति विवेका। वर्षा काल मेघ नभ छाए। गरजत लागत परम सुहाए। श्री राम जी के छोटे भाई लक्ष्मण जी से भक्ति वैराग्य राजनीति और ज्ञानी के अनेकों कथाएं कहते हैं। वर्षा काल में आकाश में छाए हुए बादल गरजते हुए बहुत ही सुहावने लगते हैं। लक्ष्मण देखूं मोरगन नाचत। बारद बाखी बारिद पेखी। ग्रही वृत्तिरत हरस जस। विष्णु भगत कहूँ देखी। श्री राम जी कहने लगे, हे लक्ष्मण देखो, मोरों के झुंड बादलों को देखकर नाच रहे हैं, जैसे वैराग्य में अनुरक्त गृहस्थ किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित होते हैं। घन घमंड नभ गरजत घोरा। प्रियाहीन डरपत मन मोरा। दामिनी दमक न रहन घन माही। खल के प्रीति जथा थिर नाही।
आकाश में बादल घुमड़ घुमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं। प्रिया सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की चमक बादलों में ठहरती नहीं, जैसे दुष्ट की प्रीति स्थिर नहीं रहती। बरसहीं जलद भूमि नियराएं, जथा नवदि बुद्ध विद्या पाएं। भूतत अघात सहें, गिरि कैसे, खल के वचन संत सह जैसे। बादल पृथ्वी के समीप आकर नीचे उतरकर बरस रहे हैं, जैसे विद्या पाकर विद्वान नम्र हो जाते हैं। बूंदों की चोट पर्वत सहते हैं, जैसे दुष्टों के वचन संत सहते हैं। क्षुद्र नदी भरी चली तोराई, जस थोरेउ धन खल इतराई। भूमि परत भा डाबर पानी, जनु जीवहि माया लपटानी। छोटी नदियां भरकर किनारों को तुड़ाती हुई चली, जैसे थोड़े से धन से दुष्ट इतरा जाते हैं, मर्यादा को त्याग कर देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गदला हो जाता है, जैसे शुद्ध जीवक को माया लिपट गई हो। सिमटि सिमटि जल भरहि तलावा, जिमि सद्गुनु सज्जन पहि आवा। सरिता जल जलनिधि महु जाई, होय अचल जिमि जीव हरि पाई। जल एकत्र होकर तालाबों में भर रहा है, जैसे सद्गुणु एक एक कर सज्जन के पास चले आते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर वैसे ही स्थिर हो जाता है, जैसे जीव श्री हरि को पाकर अचल अवागमन से मुक्त हो जाता है। हरित भूमि तृण संकुल समुझि परहि नहीं पंथ, जिमि पाखंड बाद में गुप्त होई सदग्रंथ। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी हो गई, जिसमें रास्ते समझ नहीं पड़ते, जैसे पाखंड मत के प्रचार से सद्गुरु ग्रंथ गुप्त लुप्त हो जाते हैं। दादुर धुनि चहु दिशा सुहाई, वेद पढ़हि जनु बटु समुदायी। नव पल्लव भय बिटप अनेका, साधक मंजस मिले विवेका। चारों दिशाओं में मेढकों की ध्वनि ऐसी सुहावनी लगती है, मानो विद्यार्थियों के समुदाय वेद पढ़ रहे हों। अनेकों वृक्ष नए पत्ते आ गए हैं, जिनसे वे ऐसे हरे भरे व सुशोभित हो गए हैं, जैसे साधक का मन विवेक ज्ञान प्राप्त होने पर हो जाता है। अर्क जवास पातु बिन भयहूँ, जस सुराज खल ऊधम गयहूँ। खोजत कतहु मिलई न दूरी, करई क्रोध जिमि धर्मई दूरी। मदार और ज्वास बिना पत्ते के हो गए, उनके पत्ते झड़ गए, जैसे श्रेष्ठ राज्य में दुष्टों का ऊधम जाता रहा, उनका भी एक नहीं चलती। धूल कहीं खोजने पर भी नहीं मिलती, जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता है, अर्थात क्रोध का आवेश होने पर धर्म का ज्ञान नहीं रह जाता है। शशि संपन्न सोह मही कैसे, उपकारी कै संपत्ति जैसी। निशितम घन खगोत विराजा, जनु दुंद भी कर मिला समाजा। अन्न से युक्त लहलाती हुई खेती से हरी भरी पृथ्वी कैसे सुशोभित हो रही है, जैसे उपकारी पुरुष की संपत्ति रात के घने अंधकार में जुगनू शोभा पा रहे हैं, मानो दंभियों का समाज आ जुटा हो। महावृष्टि चली फूटी कियारी, जिमि शत्रुंत भय बिगरहि नारी। कृषि निरावहि चतुर किसाना, जिमि बुद्ध तजहि मोह पदमाना। भारी वर्षा से खेतों की क्यारियां फूट चली हैं, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियां बिगड़ जाती हैं। चतुर किसान खेतों को निरा रहे हैं, उनमें से घास आदि को निकाल कर फेंक रहे हैं, जैसे विद्वान लोग मोह मद मान का त्याग कर देते हैं। देखियत चक्र बाग खग नाही, कीलहि पाई जिमि धर्म पराही। ऊसर बरसई त्रन नहीं जामा, जिमि हरिजन ही उपज न कामा। चक्रवाक पक्षी दिखाई नहीं दे रहे हैं, जैसे कलयुग को पाकर धर्म भाग जाते हैं। उसर में वर्षा होती है, पर वहाँ घास तक नहीं उगती, जैसे हरिभक्त हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता है। विविध जंतु संकुल मही भ्राजा, प्रजा बाढ़ जिमि पाई सुराजा। जहाँ तरह पथिक तकि नाना, जिमि इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। पृथ्वी अनेक तरह से जीवों से भरी हुई उसी तरह शोभायमान है, जैसे सुराज्य पाकर प्रजा की वृद्धि होती है। जहाँ तहाँ अनेक पथिक थक कर ठहरे हुए हैं, जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रियां शिथिल होकर विषयों की ओर जाना छोड़ देती हैं। कबहु प्रबल बहुमारत जह तह मेघ बिलाही, जिमि कपूत के उपजे कुल सद्धर्म नसाही। कभी कभी वायु बड़े बड़े जोर से चलने लगती है, जिससे बादल जहाँ तहाँ गायब हो जाते हैं, जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के उत्तम धर्म श्रेष्ठ आचरण नष्ट हो जाते हैं। कबहु दिवस मन निबिड़ तब कबहु प्रकट पतंग, बिन सई उपजई ज्ञान जिमि पाई कुसंग सुसंग। कभी बादलों के कारण दिन में घोर अंधकार छा जाता है, कभी सूर्य के प्रकट हो जाते हैं, जैसे कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है, सुसंग पाकर ज्ञान उत्पन्न हो जाता है। वर्षा विगत शरद ऋतु आई, लक्ष्मण देखूं परम सोहाई। फूल काश सकल मही छाई, जनु वर्षा कृत प्रगट बढ़ाई। हे लक्ष्मण देखो वर्षा बीत गई, परम सुंदर
शरद ऋतु आ गई, फूले हुए कांसे से सारी पृथ्वी छा गई, मानो वर्षा ऋतु काश रूपी सफेद बालों के रूप में अपना बुढ़ापा प्रकट किया हो। उदित अगस्त्य पंथ जल सोसा, जिमि लो वहीं सो सही संतोषा, सरिता सर निर्मल जल सोहा, संत हृदय जस गत मद मोहा। अगस्त तारे ने उदय होकर मार्ग के जल को सोख लिया है, जैसे संतोष लोभ को सोख लेता है। नदियों और तालाबों का निर्मल जल ऐसी शोभा पा रहा है जैसे मद और मोह से रहित संतों का हृदय हो। रस रस सुख सरित सर पानी, ममता त्याग करहि जिम ज्ञानी, जानी शरद ऋतु खंजन आए, पाए समय जिमि सुकृत सुहाए। नदी और तालाब का जल धीरे धीरे सूख रहा है, जैसे ज्ञानी विवेकी पुरुष ममता का त्याग करते हैं। शरद ऋतु जानकर खंजन पक्षी आ गए, जैसे समय पाकर सुंदर सुकृत आ जाते हैं, पुण्य प्रकट हो जाते हैं। पंक न रेणु सोह असि धरनी, नीति निपुण नृप जसि करनी, जल संकोच विकल भई मीना, अभुत कुटुम्बी जिमि धनहीना। न कीचड़ है न धूल है, इससे धरती निर्मल होकर ऐसी शोभा दे रही है जैसे नीति निपुण राजा की करनी। जल के कम हो जाने से मछलियां व्याकुल हो रही हैं, जैसे मूर्ख विवेक शून्य कुटुंबी गृहस्थ धन के बिना व्याकुल होता है। बिनु घन निर्मल सोह आकाशा, हरिजन इव परिहरी सब आशा, कबहू का वृष्टि सारदी थोरी, को एक पाव भगति जिमि मोरी। बिना बादलों का निर्मल आकाश ऐसे शोभित हो रहा है जैसे भगवत भक्त सब आशाओं को छोड़कर सुशोभित होते हैं। कहीं कहीं विरले ही स्थान में शरद ऋतु की थोड़ी थोड़ी वर्षा हो रही है, जैसे कोई विरले ही मेरी भक्ति पाते हैं। चले हरसी तजी नगर नृप तापस बनिक भिकारी, जिमि हरि भगति पाई श्रम तजे ही आश्रम विचारी। शरद ऋतु पाकर राजा तपस्वी व्यापारी और भिकारी क्रमशः विजय तप व्यापार और भिक्षा के लिए हर्षित होकर नगर छोड़कर चले, जैसे श्रीहरि की भक्ति पाकर चारों आश्रम वाले नाना प्रकार के साधन रूपी श्रमों को त्याग देते हैं। सूखे मीन जे नीर आगाधा, जिमि हरि शरण न एकऊं बाधा, फूले कमल सोह सर कैसा, निर्गुण ब्रह्मा सगुण भई जैसा। जो मछलियां अथाह जल में है वे सुखी हैं, जैसे श्रीहरि के शरण में चले जाने पर एक भी बाधा नहीं रहती। कमलों के फूल ने तालाब से कैसी शोभा दे रहा है, जैसे निर्गुण ब्रह्मा सगुण होने पर सुशोभित होता है। गुंजत मधुकर मुखर अनूपा, सुंदर खगरव नाना रूपा, चक्रवाक मन दुखी निसिपेखी, जिमि दुर्जन कर संपत्ति देखी। भौरे अनुपम शब्द करते हुए गूंज रहे हैं तथा पक्षियों में नाना प्रकार के सुंदर शब्द हो रहे हैं। रात्रि को देखकर चकवे ने भी मन में वैसे ही दुख हो रहा है जैसे दूसरे की संपत्ति को देखकर दुष्ट को होता है। जातक रटत तृषा अति होई, जिम सुख लहई न शंकर द्रोही, सर दातप निसी ससी अपरही, संत दरस जिमि पातक टरही। पपीहा रट लगाए है, उसको बड़ी प्यास है, जैसे श्री शंकर जी का द्रोही सुख नहीं पाता, सुख लिए झींकता रहता है। शरद ऋतु के ताप को रात के समय चंद्रमा हर लेता है, जैसे संतों के दर्शन को पाप दूर हो जाते हैं। देखे इंदु चकोर समुदय, चित वहीं जिमि हरिजन हरि पाई, मसक दंस बीते हिम त्रासा, जिमि द्विज द्रोह किए कुलनासा। चकोरों के समुदाय चंद्रमा को देख कर इस प्रकार टकटकी लगाए हैं, जैसे भगवत भक्त भगवान को पाकर उनके निन्मेष नेत्रों से दर्शन करते हैं। मच्छर और डांस जाड़े के डर से इस प्रकार नष्ट हो गए, जैसे ब्राह्मण के साथ वैर करने से कुल का नाश हो जाता है। भूमि जीव संकुल रह गए शरद ऋतु पाई, सद्गुरु मिले जाहि जिमि संशय भ्रम समुदायी। वर्षा ऋतु के कारण पृथ्वी पर जो जीव भर गए थे वे शरद ऋतु को पाकर वैसे ही नष्ट हो गए, जैसे सद्गुरु के मिल जाने पर संदेह और भ्रम का समूह नष्ट हो जाता है। वर्षा गत निर्मल ऋतु आई, सुधि न तात सीता कह पाई, एक बार कैसहूँ सुधि जानो, कालहूँ जीत निमिष महु आनो। वर्षा बीत गई, निर्मल शरद ऋतु आ गई, परंतु हे तात सीता की कोई खबर न मिली। एक बार कैसे पता पाऊँ तो काल को भी जीत कर पल भर में जानकी ले आऊँ। कतहूँ रहूँ जो जीवति होई, तात जतन करी आनहु सोई। सुग्रीवहु सुधि मोरि बिसारी, पावा राजा कोसपुर नारी। कहीं भी रहे यदि जीती होगी तो हे तात यत्न करने में मैं उसे अवश्य लाऊंगा। राज्य खजाना नगर और स्त्री पा गया, इससे सुग्रीव ने अब मेरी सुधि भुला दी।
जेहि सायक मारा मैं बाली, तेहि सर हतो मूर्ण कह काली। जासु कृपा छूट ही मद मोहा, ता कहूँ उमा की सपने हूँ कोहा। जिस बाण से मैंने बाली को मारा था, उसी बाण से कल मैं उस मूर्ण को मारूं। शिव जी कहते हैं, हे उमा, जिनकी कृपा से मद और मोह छूट जाते हैं, उनको कहीं स्वप्न में भी क्रोध हो सकता है, यह तो लीला मात्र है। प्रेम से बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय, गोस्वामी तुलसीदास जी की जय, सनातन धर्म की जय।